अगर चीजें छुपाने के लिए कोई अवार्ड मिलता तो एक अवार्ड मेरे पास भी होता। खैर, अवार्ड से याद आया, एक अवार्ड तो मेरे पास भी है जो कि मुझे स्कूल से नहीं YouTube से मिला था। क्या बात है सर। YouTube सिल्वर प्ले बटन मेरे पास लास्ट ईयर ही आ गया था। रोम रोम भाइयों। पर ये हमेशा बॉक्स में ही रहता है। पर अब मैं सोच रहा हूँ इसको बाहर निकालूं और इसको फ्रेम करा दूं और अपने साथ हॉस्टल ले जाऊं। अरे वाह, गुड आइडिया। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर ब्लॉग पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।